हेलो दोस्तों, मैं आपका अबे और आप देख रहे हैं पुराने देसी नुस्खे। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो का टाइटल है जुकाम के घरेलू नुस्खे। मौसमी जुकाम के इलाज में हल्दी काफ़ी फायदेमंद है। बहती नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर उसका धुआं लें। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा और तत्काल आपको आराम मिलेगा। यदि नाक बंद है तो दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और जीरे के बीजों को बराबर मात्रा में लेकर एक सूती कपड़े में बांध लें और इन्हें सूंघें, जिससे आपको छींक आएगी। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी मिलाकर इसे उबाल लें और काढ़ा बनाएं। 1 कप काढ़ा पीने से लाभ मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं, लेकिन खान पान की आदतों से लेकर हमें काफ़ी सतर्क रहना चाहिए। और यदि जुकाम वगैरह के लक्षण दिखाई दे तो समुचित दवाओं आदि से इलाज कराना चाहिए। तुलसी और अदरक इस मौसम में लाभदायक होता है। तुलसी में काफ़ी उपचारी गुण समाये होते हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। इसी तरह तुलसी और बासा की पत्तियां प्रत्येक 5 ग्राम पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इससे आपकी खांसी ठीक रहेगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपका इसी तरह ख्याल रखता रहूँगा। ओके बाय दोस्तों।